ये जो आप डबल ड्रम बेबी रोलर देख रहे हैं ये एसएस इंजीनियरिंग के पास स्टॉक में है। अगर आपको कंस्ट्रक्शन से रिलेटिव कोई भी मशीन परचेज़ करनी है या कोई भी मशीन की जानकारी चाहिए तो डिस्प्ले पर दिए गए नंबर पर कॉल करें। और अगर आपकी साइड पर कोई भी मशीन रिपेयरिंग के लिए या आपको कोई भी स्पेयर पार्ट चाहिए तो डिस्प्ले पर दिए गए नंबर पर कॉल करें, हम अपना इंजीनियर भेजेंगे, आपकी मशीन ओके करेगा। हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली सारी वीडियो आपको मिलती रहे।